बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बिल्लियों के रनिंग नोज़, उसके चेस्ट में इन्फेक्शंस, उस इस प्रॉब्लम के बारे में जानते हैं कि इस प्रॉब्लम में कौन सी मेडिसिन बिल्लियों को देनी चाहिए और कितना डोज देना चाहिए। तो आइए वीडियो के स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये है टॉक्सोमॉक्स एमोक्सिलाइन एंड पोटेशियम कैल्विनेट ओरल सस्पेंशन IV वेट, और ये है रेंटेक्स सिरप। ये आपको मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। अगर ये मेडिसिन आपको मेडिकल स्टोर में नहीं मिलता है तो इसकी जगह आप क्लेवम BID जो है पेडिटेरिक यूज़ के लिए है, वो भी आप अपनी कैट्स को और डॉग्स को दे सकते हैं। तो चलिए इस पे हम बात करते हैं कि इस दवा को किस तरह देना है और कितना देना है इसका डोज। और ये दवाई जो है मुझे डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया। मेरी 15 बिल्लियाँ हैं और इन्हें मैं 2 सालों से काफ़ी पाल रही हूँ, तो इसलिए मैं उनके हर तरह का इलाज उसके बारे में बहुत कुछ नॉलेज रखती हूँ और वही मैं आपसे आज शेयर कर रही हूँ। तो अपने बिल्लियों को अगर आपकी बिल्ली 6 महीने की है या साल भर की है तो दोनों का डोज अलग होगा। तो अगर आप 6 महीने की बिल्लियों को आप ½ ml करके देंगे और 1 साल की बिल्लियों को से ऊपर जिनका वेट 3 kg हो उनको 1 ml दे सकते हैं। और ये दिन में 1 बार दे तो ज़्यादा बेटर है, 2 बार भी दे सकते हैं अगर ज़्यादा उनको इन्फेक्शन से ज़्यादा ठंड लगी हुई है। वरना अगर हल्का है तो आप 1 बार ही दें, 5 दिन लेकिन देना है लगातार, तो इससे ये ठीक हो जाएगा। और ये ड्राई सिरप होता है, इसको बनाना होता है, इसमें एक लिक्विड फॉर्म होता है, उसको आप इसमें सॉल्व करके हिला लिए, उसमें एक मार्क्स दिया हुआ रहता है उस तक ही देना है। हाँ, तो उससे देना किस तरह है मैं बताती हूँ। इसलिए बिल्लियों को हमेशा बाएं साइड के कान में ऐसा पकड़ने से वो ज़रूरत है, और उसके बाद इसको इस तरह से ड्रॉप दे दीजिए। ठीक है, बाएं साइड में हमेशा दीजिएगा इसको, और बीच में या किसी साइड नहीं दीजिएगा, उससे उसके लंग्स में जाके उससे इफेक्ट कर सकते हैं। इसलिए हमेशा बिल्लियों के लेफ्ट कान को ही पकड़ के दिया करें। अब इसी तरह दूसरी मेडिसिन भी हम देते हैं। इसको आप शेक ज़रूर कर लिए देने से पहले। ये देखिए ½ ml है, ये ½ ml ये ड्रॉपर है जिसमें लिखा हुआ है ½ ml 1 ml जितना फ्रंट है, ये ½ ml है। इसको भी इसी तरह आपको देना है। इसको इसी तरह आपको देना है। देखिए बाएं साइड पकड़े, ये इसको ये ड्रॉप डाल दिए। ठीक है।